आज हम बात करेंगे कौन सी खांसी में कौन सा सिरप यूज़ करना चाहिए। खांसी दो तरह की होती है, ड्राई कफ, सूखी खांसी, वेट कफ, बलगम वाली खांसी। जिस सिरप में डेक्स्ट्रोमिथोर्फिन सॉल्ट हो, ये ड्राई कफ में ली जाने वाली सिरप है। या क्लोरफेनेरामिन हो तो ये रनिंग नोज में फ़ायदेमंद होता है। और फिनाइलेफ्रिन भी हो साथ में तो ये कंजेशन में यानी बंद नाक में फायदेमंद होता है। वेट कफ में यूज होने वाले सिरप जिसमें एम्ब्रोक्सोल, ब्रोमेक्सिडिन, सोडियम सिट्रेट, पोटेशियम सिट्रेट, अमोनियम क्लोराइड, गुआफेनेसिन। अगर सांस लेने में दिक्कत हो रही हो तो ब्रोंकोडायलेटर साथ में हो तो ज़्यादा फायदेमंद होगा। ब्रोंकोडायलेटर सोल्ब्यूटामोल, लीवोसोल्ब्यूटामोल और टर्ब्यूटालिन वाली सिरप लेनी चाहिए। अगर आप हार्ट के पेशेंट हो तो बिना डॉक्टर की सलाह के ये सिरप ना लें।